गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज का नया ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। देखिए यही सामने फैक्ट्री का गेट नजर आ रहा है। और दोस्तों हम अभी सब बर्तन उर्तन धो धा करके लाए हैं। देखिए चाय मेरा बन गया है, कंप्लीट हो गया है चाय। देखिए दोस्तों सब तैयार कर लिए हैं, अंडा उबाल लिए हैं, प्याज कट गया है, उधर अदरक लहसुन मिर्चा सब कट, इसको बना रहे हैं अब। देखिए मसाला कंप्लीट हो गया है, भुजा गया है और इसको अब इसमें अंडा डालते हैं, डाल दे रहे हैं अंडा। खाना उना बन गया। देखिए आज का खाना मेरा यही है दोपहर का।